एक बार एक पेड़ पर चिड़ा और चिड़ी रहते थे। बरसात का मौसम आया तो चिड़ी ने कहा, घर बनाने का समय है। लेकिन चिड़ा आलस करता रहा और बोला, अभी बहुत समय है। चिड़ी ने अकेले ही मेहनत करके घोंसला बना लिया। थोड़े दिनों बाद तेज बारिश आई। चिड़ी अपने घोंसले में सुरक्षित बैठी रही, लेकिन चिड़ा भीगता रहा और परेशान हुआ। तब उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। सीख: समय पर मेहनत करने वाले को सुख मिलता है और आलसी को कठिनाइयाँ। और मजेदार कहानियों के लिए कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें।